स्वाध्याय कक्षा आठवीं विषय हिंदी पाठ मधुबन सूचना के अनुसार कृतिया करो एक संजाल पूर्ण करो राजकुमार जी के जीवन की घटनाएं 1921 से गांधी जी के असहयोग आंदोलन में भाग 1925 से इंटर की परीक्षा उत्तीर्ण की 1930 कबीर का रहस्यवाद लिखा 1926 विवाह प्रश्न दो कारण लिखिए एक डॉक्टर साहब का राजनीति से दूर रहने का कारण उत्तर डॉक्टर साहब का राजनीति से दूर रहने का कारण डॉक्टर साहब को राजनीति में कोई रुचि नहीं थी वह साहित्य चिंतन में विश्वास रखते थे दो डॉक्टर साहब का मध्य प्रदेश से उत्तर प्रदेश आने के लिए प्रेरित होने का कारण उत्तर डॉक्टर साहब मध्य प्रदेश से उत्तर प्रदेश आने के लिए प्रेरित हुए क्योंकि नागपुर विश्वविद्यालय में हिंदी विषय नहीं था प्रश्न तीसरा करो पाठ में प्रयुक्त भूतपूर्व प्रधानमंत्रियों के नाम लिखो एक जवाहरलाल नेहरू दो लाल बहादुर शास्त्री तीन इंदिरा गांधी चार मोरारजी देसाई चार कृति पूर्ण करो गृहस्थ जीवन में इनसे प्रेम हुआ सात्विकता नैतिकता भाषा बिंदु। निम्नलिखित शब्दों के उदंत तब्दीत बनाओ एक मिलना मिलन दोन ठहरना ठहराव, तीन इंसान इंसानियत चार शोक शौकीन पांच देना देने वाला कहना कहने वाला सात भाव भावना आठ बैठना बैठ नौ घर घरेलू दस धन धनी उपयोजित लेखन अपने विद्यालय में आयोजित विज्ञान प्रदर्शन के उद्घाटन समारोह का प्रमुख मुद्दों सहित वृत्तांत लेखन कीजिए उत्तर विज्ञान प्रदर्शनी का उद्घाटन समारोह 26 जनवरी 2019 को ज्योतिबा फुले विद्यालय नागपुर में एक विज्ञान प्रदर्शनी का उद्घाटन किया गया इस प्रदर्शनी का आयोजन अंतर विद्यालय स्तर पर तीन दिनों के लिए किया गया था विद्यालय के प्रवेश द्वारा को रंग बिरंगी फूलों से सजाया गया था विद्यालय के 20 कक्षों में विद्यार्थियों से संबंधित वस्तुएं प्रसिद्ध वैज्ञानिकों को के चित्र तथा अनेक वर्किंग मॉडल सजे थे प्रदर्शनी का उद्घाटन नागपुर विश्वविद्यालय के प्राचार्य डॉक्टर राम आचार्य के द्वारा किया गया सर्वप्रथम विद्यालय के कप्तान पल्लव भालेराव ने पुष्पहार पहनाकर उनका स्वागत किया तंदुपरांत विद्यालय के प्राचार्य श्री सलील मोहिते ने डॉक्टर आचार्य का स्वागत करते हुए विज्ञान के क्षेत्र में उनके योगदान का उल्लेख किया डॉक्टर आचार्य ने प्रथम कक्षा का रिबन काटकर प्रदर्शनी का विधिवत उद्घाटन किया प्रदर्शनी देखकर डॉक्टर आचार्य बहुत प्रसन्न हुए मैं समझा उत्तर इस पाठ के माध्यम से मैंने प्रसिद्ध साहित्यकार डॉक्टर रामकुमार वर्मा के जीवन से संबंधित जानकारी प्राप्त की उनकी काव्य रचना की प्रेरणा के बारे में जा जानना साहित्य के प्रति उनके जीवन के लौकिक व पारलौकिक प्रेम तथा देश की राजनीति में उनकी रुचि आदि के बारे में विस्तार से जानकारी प्राप्त की अंतरजाल से डॉक्टर राजकुमार वर्मा जी से संबंधित अन्य साहित्यिक जानकारियाँ प्राप्त करो उत्तर डॉक्टर रामकुमार वर्मा आधुनिक हिंदी साहित्य में एकाकी सम्राट रूप में जाने जाते हैं यह हिंदी भाषा के सुप्रसिद्ध साहित्यकार व्यंग्यकार और हास्य कवि के रूप में जाने जाते हैं आपने जीवन के अनुभवों से नाटकों की विषय तैयारी की तथा अनेक रचनाओं को लिपिबद्ध किया इनकी प्रमुख रचनाओं में पृथ्वीराज की आंखें, रेशमी टाइप चारुमित्र दीपदान अभिशाप एकलव्य हिमालय कबीर का रहस्यवाद चित्ररेखा उत्तरायण आदि का समावेश 1930 में रचित बादल की मृत्यु इनकी पहली एकांकिका है इन्होंने ऐतिहासिक और सामाजिक दो तरह के एकांकी नाटकों की सृष्टि की कभी कवि तो कभी एकांकीकार कभी नाटककार तो कभी आलोचक तो कभी साहित्य के इतिहास लेखन के रूप में इन्होंने हिंदी साहित्य को अपनी कृतियों से चमत्कृत किया कहानियों कविताओं द्वारा मनोरंजन तथा ज्ञान प्राप्ति होती है इस पर अपने मत लिखो उत्तर जिस प्रकार शरीर को निरोगी रखने के लिए अच्छे भोजन की आवश्यकता होती है उसी प्रकार जीवन में आनंद के लिए मनोरंजन की आवश्यकता होती है हम अपना मनोरंजन घर बैठ किताबें पढ़कर कर सकते हैं क्योंकि किताबें ज्ञान प्राप्ति का सहज सरल और सुलभ माध्यम है उनमें छपी कहानियाँ व कविताएँ बहुत ही रोचक होती हैं वे हमें कुछ ना कुछ सिखाने का प्रयास करती रहती हैं इनमें विद्वानों का ज्ञान उनके चिंतन का सार उनके जीवन का संघर्ष सब कुछ स्पष्ट रूप से झलकता रहता है कई साहित्यकारों ने कहानियाँ व कविताएँ लिखी है बच्चों के लिए परियो अकबर बिरबल राम आदि की कहानियाँ व प्रकृति शरीर के अंगफल फूल सब्जियाँ आदि से संबंधित कविताएं बनाई गई है जिन्हें पढ़कर उनका उदास मन प्रफुल्लित हो जाता है और साथ ही उनके ज्ञान में भी वृद्धि होती है साक्षात्कार लेने के लिए किन किन प्रश्नवाचक शब्दों का प्रयोग हो सकता है सूची तैयार करो प्रत्येक शब्द से एक एक प्रश्न बनकर लिखो उत्तर कुछ क्या किस कौन सी किससे क्यों किस क्यो, आदि प्रश्न एक आप अपने माता पिता व बचपन के बारे में कुछ बताइए दो आपके छात्र जीवन में क्या क्या अभिरुचिया थी तीन आप किसे अपना आदर्श मानते हैं चार आपकी पसंदीदा रचना कौन सी है पाँच साहित्य लिखने की प्रेरणा आपको किससे मिली छः आपको कविताएँ लिखना सबसे ज्यादा क्यों पसंद है सात किस घटना ने आपके जीवन को बहुत प्रभावित किया